हे एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स, और मैं भी अच्छी हूँ। तो अभी टाइम हो रहा है मॉर्निंग का 7:30। तो अभी मैं उठी हूँ सोकर, और मैं सोच रही हूँ कि जब तक आरू के फादर जिम से आते हैं मैं कर लेती हूँ डस्टिंग वगैरह, क्योंकि वो मॉर्निंग में ही जिम चले जाते हैं और वो आते हैं अराउंड 9 o'clock। तो तब तक मैं कर लेती हूँ डस्टिंग, वो आ जाएंगे, उसके बाद मैं बनाऊँगी ब्रेकफास्ट। और आरू सर उठ जाते हैं मुझसे भी पहले, वो उठा हुआ है 5 बजे का। मैं फिर भी कोशिश करती हूँ थोड़ी देर और लेटी रहूँ, क्योंकि पूरा दिन फिर काम में निकल जाता है, लेटने को मिलता ही नहीं है इसके साथ में। आप लोग अगर मेरे ब्लॉग देखते हैं तो आपको पता ही होगा कितना शरारती है, पूरा दिन इसके पीछे भागते रहो। और अभी भी उठ गया है और मस्ती चल रही है इसकी, 5 बजे से उठा हुआ है। बहुत बच्चे होते हैं जो दिन में सो जाते हैं, इसको दिन में नींद भी नहीं आती। मैं सोच रही हूँ डॉक्टर से कंसल्ट करूँ कि इतना सोता क्यों नहीं। अगर सोएगा भी तो हार्डली हाफ एन आवर 1 आवर बस, उससे ज़्यादा सो ही नहीं सकता ये लड़का, सीधा रात में सोएगा। और पूरा दिन बस मस्ती खेलना, बस यही रखी हुई है। और आरू ने देखो यहाँ से हटा दी। क्या कर रहे हो भाई? आरू क्यों फेंका नीचे? ऊपर रखो, उठा के रखो, जल्दी रखो, गंदी बात होती है। चलो लाडो, रख दो। क्या कर रहे हो? कैसे कर लिए कपड़े भी? रखो जल्दी। ये नहीं, आपने बेडशीट क्यों हटाई बेटो? मैंने मम्मा ने सोफे पर रखी थी ना, डस्टिंग करनी थी ना। क्या कर रहे हो? हाँ मम्मा। ऊपर नहीं चढ़ना, चढ़ना नहीं है सोफे पे। आजकल फ्रेंड्स तुरंत सोफे पे चढ़ जाता है। आजकल इसको यही नया खेल लग रहा है। इधर से आएगा, उधर से आएगा, सीधे सोफे पे चढ़ जाएगा। अब थोड़ा सा डर भी लगा रहता है, क्योंकि इधर विंडो है सोफे की इधर, तो कहीं खोल के निकल ना जाए, तो इसकी थोड़ी और ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। क्या हुआ? हाँ बेटा। ये आरू का चल रहा था डांस और मैंने आवाज म्यूट कर दी है क्योंकि कॉपीराइट का क्लेम आ जाता है। यहाँ आरू डांस कर रहा था, मस्ती कर रहा था, मैं सोचा एक छोटी सी क्लिप बना देती हूँ। आरू, फोन चला रहे हो? है बेटू? आरू, आरू, देखो फ्रेंड्स, आरू फ़ोन में इतना बिजी है, अभी सुनेगा नहीं किसी की भी। आरू, फ़ोन चला रहे हो? फ़ोन बात कर लो ना, कर लेना, नानी से बात कर लो आरू, नानी से बात कर लेना, नानी से बात कर लो, बोलो हेलो, बात कर लो। हाँ जल्दी करो बात। बात हो रही, कर लो, नानी से बात कर लो आरू। आरू, कहाँ जा रहे हो बेटू? क्या इस पे चढ़ोगे? चढ़ोगे ऊपर? सोफे पे चढ़ोगे? चढ़ जाओ, चढ़ो, चढ़ो ऊपर। उस बेइज्जती के बाद हम अपनी नानी के गांव चले आए। उनके डॉक्टर दोस्त अब भी जिंदा है, ये बात मैं लड़की देखने गया था तब पता चला। तुम्हारा फैमिली फोटो और ये हमारे ताऊ जी हैं। चढ़ गए सेठ जी? एक एक्सीडेंट में भगवान ने उनकी पूरी फैमिली को अपने पास बुला लिया, लेकिन सेठ जी शायद मुझे सच बता सके इसीलिए उनको जिंदा रखा था। उसने क्या नारायण को क्या कर रहे हो? ये फेंकना शुरू कर दिया तुमने? क्यों परेशान करते हो भाई? थोड़ी देर भी मुझे आराम से बैठने नहीं देते तुम। क्या चल रहा है ये आपका? ए चैम, चैम मैकेनिक बनेगा क्या बड़े होके? साल निकल गया पूरा दिन घर के कामों में, बस बिज़ी बिज़ी बिज़ी। और ऊपर से आरू जो कि मुझे बहुत परेशान कर लेता है। और हाँ, आज मेरे हस्बैंड ने ना मुझे एक सरप्राइज़ गिफ्ट दिया। एक्चुअली मैं मीशो पे ना एक सूट देख रही थी, जो कि मैंने बस जस्ट नॉर्मल ऐसे ही बोला था, मैं अच्छा लग रहा है ये, तो उन्होंने ऑर्डर कर दिया और वो आज आ गया। तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि वो कैसा है। मुझे तो उसका प्रिंट काफ़ी अच्छा लगा, कॉटन क्लॉथ है, तो गर्मियों में कॉटन के कपड़े ज़्यादा सही रहते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ, मुझे तो अच्छा लगा, आप लोग भी बताना कैसा है। तो फ्रेंड ये है वो सूट, ये ऐसे प्रिंट है इसका, और अंदर इसमें पैंट है, दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। ये देखो, ये इसकी कुर्ती है और ये है इसका पैंट। एक्चुअली मुझे इसका प्रिंट ना बहुत प्यारा लगा और कलर भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। यूनिक सा कलर है। एक्चुअली ये कलर मेरे पास था भी नहीं, तो मैंने जस्ट ऐसे नॉर्मल बोला था कि ये सूट अच्छा लग रहा है ना, और मुझे नहीं पता उन्होंने कब ऑर्डर कर दिया और आज आ भी गया। तो मैं खुश हो गई थोड़ी सी, और ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं पड़ा। ये 500 प्राइस दिखा रहा था उसमें, मुझे नहीं पता कितने का पड़ा है, लेकिन वहाँ पे जो प्राइस दिखा रहा था 500 दिखा रहा था इसके।
और तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। आप लोग भी मुझे कमेंट करके बताना आप लोगों को कैसा लगा ये सूट। और मीशो, वैसे मीशो के कपड़े ठीक निकलते हैं। मैंने सेकंड टाइम मंगाया मीशो से कुछ। फर्स्ट टाइम एक ड्रेस और मंगाई थी मैंने, और आज सेकंड टाइम ये, तो ठीक निकली थी वो भी। होप सो ये भी अच्छी निकले। कॉटन क्लॉथ है तो अच्छा ही होगा गर्मियों के लिए। कॉटन गाड़ी चला रहे हो, गाड़ी चला रहे हो इस्माइल, तो कज्जो अरे हंस तो दो भाई, हंस दो जरा, हंस दो जरा, हंसो हंसो स्टाइल में। ऐसा फील हो रहा है चला काना, आप चला रहे हो? अरे नहीं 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 नहीं, अरे नहीं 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 नहीं, अरे हमारा एक्सीडेंट नहीं करना। हमको मारी, हमको मारी, हमको मारी, हमको मारी, हमको मारी। कमरे में कौन फंसाता है गाड़ी? क्यों फंसा रहे हो? रिमाइंडर ब्लॉक्स हटाकर यूटर ले, इसकी वजह से कई एक्सीडेंट्स होते हैं। सर थोड़ी गड़बड़ है। स्टॉप ड्राइवर, स्टॉप, उतर जाओ, आ जाओ। चला लेगा वो, फिर चलाना नहीं मान सकता है वो, आ जाओ। तो फ्रेंड आज मैंने अमेज़ॉन से एक कीबोर्ड मंगाया है, और इसका जो ब्रांड है वो एंड ई स्पोर्ट है। स्पोर्ट्स है। और इसमें ना एक क्वालिटी जो है, इसमें एलईडी लाइट अंदर जलती है, तो मुझे अच्छा लगा देखने में, तो मैंने अपने लैपी के लिए मंगा लिया है। वैसे मुझे कीबोर्ड के बारे में ज़्यादा नॉलेज तो है नहीं, बट ये देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा था, रिव्यू भी काफ़ी अच्छे थे, तो मैंने इसको मंगा लिया। मैं आपको इसके अनबॉक्सिंग करके दिखाती हूँ। कर रही हूँ इसकी अनबॉक्सिंग, और मैं आपको दिखाती हूँ कैसा है। मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। एक्चुअली मुझे पसंद इसलिए आया क्योंकि इसमें बटन्स के अंदर ना एलईडी लाइट्स जलती है, तो थोड़ा यूनिक सा लग रहा था ये, तो मैंने मंगा लिया इसको। और ये मुझे पड़ा है 1200 का, और इसकी क्वालिटी वैसे तो अच्छी लग रही है। अब यूज़ करके देखते हैं तो पता चलेगा कैसे। देखो इसका स्ट्रक्चर ऐसा है, उभरा हुआ है, ये बटन्स काफ़ी ऊपर हैं, तो देखने में बहुत क्यूट लग रहा है। अब मैं इसको यूज़ करके आप लोगों को दिखाऊंगी कैसा है ये। देखने में तो बड़ा प्यारा लुक है, आप लोग देख सकते हो। कीबोर्ड के साथ में एक माउस भी मिला। एक्चुअली कॉम्बो मुझे पड़ा है 1200 का, तो प्राइस भी सही मिल गए थे, और माउस भी आप देखो थोड़ा अलग स्टाइल है इसका, तो कितना क्यूट लग रहा है। माउस भी कीबोर्ड भी, मुझे तो दोनों चीज़ बहुत पसंद आई। आप लोग भी ट्राई करके देख लेना। और ये अमेज़ॉन से मैंने मंगाया था, और ये 1200 का पड़ा, मुझे दोनों कॉम्बो पड़ गया, तो प्राइस भी ठीक पड़ गए, और देखने में क्यूट भी बहुत लग रहे हैं, और थोड़े यूनिक पीस है। अभी तक मैंने ऐसा कीबोर्ड यूज़ नहीं किया है, फर्स्ट टाइम यूज़ करके देख रही हूँ। फ्रेंड्स देखो इसका लुक कुछ ऐसा है, और ये गेमिंग माउस और गेमिंग कीबोर्ड है, और यहाँ से इसकी एलईडी लाइट्स चेंज होती हैं। देखो यहाँ रेड हो गया, ग्रीन हो गया, पिंक हो गया, ब्लू हो गया। अब यहाँ ब्लू हो गया, यहाँ ग्रीन हो गया, थोड़ा अच्छा सा लग रहा है। अब काम करने में मज़ा आता है ना? अच्छा, आप लोग बताना कैसा लगा आप लोगों को। सो फ्रेंड्स मेरा आज का ब्लॉग बस यहीं तक। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच। और अपना सपोर्ट एंड प्यार मेरे ऊपर बनाए रखें, और मेरे चैनल को आगे जल्दी जल्दी ग्रो करवाएं। थैंक यू।